सबसे पहले ये लड़की अपने फोन के सामने केन को खड़ी करके दूर जाकर कुछ ऐसे करती है। तो देखो, ये देखने में ऐसा लग रहा है जैसे मानो ये लड़की केन को ऊपर उठाने की कोशिश कर रही है, और फिर यह पागल लड़का और लड़की अपने फोन के सामने मधुमक्खी के छता को रखकर थोड़ी दूर जाकर कुछ ऐसे करने लगते हैं जैसे मानो ये लड़की और लड़का मधुमक्खी के छते को फोटो काट रही है। मतलब गजब यार। और फिर ये दोनों लड़कियां अपने फोन के सामने कैंडी को खड़ी करके दूर जाकर कुछ ऐसे करने लगते हैं जिसका लास्ट वाला रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। लेकिन उसे देखने से पहले सुंदर सुंदर लड़की को तो आप सभी लोग भर भर के लाइक करते हैं, लेकिन आज देखते हैं कि एक पिता आपके लिए दिन रात मेहनत करते हैं। तो आज उनके लिए कौन कौन वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करता है और ये इमोजी कमेंट करता है। लास्ट में ये दोनों लड़कियां दूर जाकर कुछ ऐसे करती है जैसे मानो ये दोनों लड़कियां बड़े से कैंडी के नीचे खड़ी है। मतलब गजब दोस्तों।